क्या कहेगा, वाह, कभी मिलने भी अगर आएगा वो, अब वफादारी की कस्में तो नहीं खाएगा वो। क्या कहते। हम समझते थे कि हम उसको भुला सकते हैं, और वो समझता था हमें भूल नहीं पाएगा वो। कितना सोचा था, पर इतना तो नहीं सोचा था, याद बन जाएगा वो, ख्वाब नजर आएगा वो।